आजकल बच्चों के लिए स्कूल जाना मुश्किल हो गया है, इसलिए मैं हर हफ्ते 2 बार ये पौष्टिक झींगा अंडा बनाती हूँ। एक बाउल में 6 अंडे तोड़ लें, 1 चम्मच पानी वाला कॉर्न स्टार्च डालें। यही अंडों को मुलायम बनाने की सबसे खास चीज है। थोड़ा सा नमक डालें, मुट्ठी भर बारीक कटा हुआ हरा प्याज डालें, अच्छी तरह फेंट लें और अलग रख दें। इस डिश की जान है ये नांजी झींगे। इसे पानी का दूध भी कहा जाता है। हर रूप में बेहद स्वादिष्ट लगते हैं। तेल गरम करें और नांजी झींगे डालें। जब खुशबू आने लगे तो अंडे का घोल डाल दें। धीमी आंच पर धीरे धीरे चलाते हुए पकाएं। ये स्वादिष्ट नांजी झींगा और नरम मुलायम अंडे बच्चों को ही नहीं, बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। इसके साथ आप कई कटोरियां चावल भी खा सकते हैं।